उनको लाने के भी हमें उठाना चाहिए कि असला दोस्त क्या महाजिर क्यादतें हलफ उठाएंगी मुझे बताइए क्या महाजिर कौम अपने पार्टी लीडरों को मजबूर करेंगे तहरीक इंसाफ मुत असेंबलियों में बैठी हुई है जावेद हाशमी नून लीग के हैं नवाज़ शरीफ की पार्टी को मजबूर कर सकते हैं आपके पास इतनी भारी अक्सियत हो सकती है दो तिहाई मेरे ख़्याल में हो सकती है कि आप महसूल बंग्लादेश को वापस ला सकते हैं अच्छा मुत ने कमेटी भी बनाई हुई है जो मतलू का अमलाकें बंगालियों की छोड़ी हुई वो अरबों रुपये के बराबर बनती हैं एक एक मैसूरी ने बांग्लादेश वापस आ सकता है बाइज्जत मकाम पा सकता है उन मथ्रुका इमलाक की बुनियाद पे चूंकि मथ्रुका बांग्लादेश में उनकी जमीनों पे बंगाली काबिज है यह है मथ्रुका का फलसफा जैसे मथुरुका सिंध है ठीक है मगर सवाल ये पैदा होता है कि अब मुतह पाकिस्तान ये करेगी अट्ठासी से इलेक्शन लड़ती आ रही है दो हजार इक्कीस हो गई है कभी मैसूर ने पाकिस्तान की बात नहीं की है मैसूरीन की बुनियाद पर सिंधु देश बनाना चाहते हैं अकल की हालत देखिए और महाजर कौम के कारकुनान को देखिए आपस में लड़ते हैं इन मफाद परस शहरी वडेरों के लिए आपस में लड़ते हैं खुदारा जावेद हाशमी जो मुल्तान का लीडर है कम से कम उसके कहने पर दो गैरत कीजिए कौम खामोश बैठी हुई है लीडर खामोश बैठे हुए हैं, हमारे भाई कैंपों में सड़ रहे हैं एक पंजाब का शख्स जो है उससे हमदर्दी कर रहा है और आप बेगैरत पाकिस्तान को लिए क्या पाकिस्तान इनके कैंपों के अंदर लोगों को और खत को उन्होंने मार मार के रेप किया उनके सीने काटे उनके बस कह नहीं सकते हम जो नौजवान थे वो दर्द लेके फोच गए मुझे तो दो बड़े कैंप से ला, ला उसमें ढाका के अंदर मीरपुर एंड मोहम्मदपुर बहुत बड़े अभी भी वहाँ पे लोग बैठे हुए हैं अच्छा क्यों बैठे हुए हैं बांग्लादेश उनको कहते हैं तुम जो हो तो पाकिस्तान कहते हैं हम पाकिस्तानी हैं